हेलो, मैं हूँ सृष्टि और मैं आज आ गई हूँ शेरेटन ग्रैंड में, जहाँ पर मूवी यानी साउथ मूवी महल के मुहूर्त का शॉट है जो इंदौर में सबसे पहले होने वाला है। तो मैं आज आ गई हूँ यहाँ पे डायरेक्टर और एक्टर से बात करने। वैसे कह रहे हैं कि ये 1 मंथ अराउंड इंदौर में रुकने वाले, तो चलिए अब हम इनसे बातें करते हैं और इनके बारे में जानते हैं कि इन्होंने इंदौर ही क्यों ये जगह ली है। तो चलिए चलते हैं। Can you just tell me something regarding the movie? Of course. See, this film basically a horror comedy, like Bhool-Bhulaiya or whatever it is. Indore se first time when I entered Indore, I loved this place. Acha hai. And I visited all the places in and around Madhya Pradesh. Okay. And definitely this place suits to my script. Okay. I decided to go with this. All the people are in Indore or wherever I travel, Bhopal, Gwalior, wherever go, people are so friendly. So I'm feeling like I am in my hometown. Oh, without knowing the language. Definitely in this shooting I learn Hindi pakka. Oh! So that is how it will happen. Today we started the film. Another 30-40 days we will be here. Okay. We'll shoot all over this place and we'll finish the film here itself. Okay. So the government side, media side, particularly the public who used to go, everyone are supporting my film. You're feeling like you're blessed. Thank you. Okay. So, sir, क्या हमें यहाँ पे इंदौर ऑडियंस देखने को मिलने वाली है इस मूवी में? कहीं ना कहीं कुछ इंटरेक्शन देखने को मिल रहा है या इंदौर से किन किन चीज़ों से आपने जहाँ जहाँ लोकेशन So we will shoot all over. Almost the entire film we plan in MP only. Okay. So have you ever tried the food of an Indore? No, then you should try. Yeah. People say from south here we love idlis. Oh. Wherever you go, they said poha poha. Right. I ate all varieties of poha. Okay. I mean it's good. Of course, so but you should try idli then. Now here you should try idli and then you can make a judgment on it. No. Idlis are available. Though the food is very different for us. Yeah, sure. Everybody used to eat in the roads. Hmm. And that dukan ka pata kya hai? Wo 57. Haan, 56 aur idhar. 56. There. Okay. Even we roam around the rickshaw by walk. पूरी मूवी के टाइम पे एक्टर और एक्ट्रेस से आपका रिलेशन कैसा रहा, मतलब बॉन्ड कैसा रहा? वो ज्यादा मस्ती करते थे या? इट इज नॉट अबाउट द ट्रैवल, इट इज अबाउट द व्हेन वी आर शूटिंग अ गुड सीन, आर्टिस्ट विल फील गुड, राइट? एज वेल एज माय एज अ टेक्नीशियन, इफ आई एम मेकिंग अ गुड फिल्म, आई आल्सो लव देयर, इट्स वेरी म्यूचुअली, इट विल हैपन, इट्स गोइंग गुड. Sir, so we wish you a good luck for this blockbuster movie. I hope it's going to be like Linga. Mein aapne Rajnikant ji ke sath itna wo kaam kiya hai. So how was your experience at that time? See, he is in that film. I did story. Okay. And I was in the my director Mr. Ravi. I was working with him. Okay. So I was in the whole film. I was with Rajni sir. Okay. With my director. So he is a very down to earth person. He, even though if it is his first film, he will give respect. And whatever people he meet everywhere in the world, we travel to Macau, Dubai. Whenever I travel with Rajini sir in foreign countries, people used to come identify him. They want photograph. He will stand and give respect for their feel. So it is very, very beautiful time. Sometimes I used to talk to him. Okay.
it's a nice experience. So my last question would be कि आज के time में Bollywood movies तो है ही, but South के जो blockbuster movies है, South का जो प्यार है, मतलब हमारी audience का जो South के लिए प्यार है, वो बढ़ता जा रहा है. तो what message would you give to our fans? See, if the film is good, One Bulbulaiye is running 50 days in Chennai. If the film is good, they don't. No language will stop us. Right. The film is good, definitely. I saw all most of the Hindi films, Marathi films, or any films. Oh, basically, if the film is good, it is very easy for you to search which film is good. Right. They don't bother about the language. Right. So that is how. So we are slowly Indian cinema is entering into the world cinema. Right. So definitely, sometime South films will go well. Sometimes North films will go well. Right. So it is about it's about the season. Yeah, it's about the storyline. What kind of story they do. That's nice. Thank you, sir. I hope Indoor mein aapka experience bahut acha rahe. Thank you very much. Thank you so much. We will be here. Thank you for touch. So my first question is for you that. Have you ever watched like Bollywood movies? तो आपने देखी होगी in the sense कि इधर की हिंदी movies. तो कोई favourite actor है आपका? Of course शाहरुख खान है, ऋतिक रोशन है. Nice. Well इस movie के बारे में आपका experience कैसा रहा? ऑलरेडी ये मूवी एक्चुअली 6 महीने से मैं इस मूवी में वर्क कर रहा हूँ. बोल तो बिहाइंड द सीन जो बोलते हैं, जैसे भी बॉडी बिल्डिंग करना, टोन अप करना पूरा, एंड हॉर्स राइडिंग सीखना, स्टंट सीखना, स्वॉट फाइटिंग सीखना, वो सब मैं रेगुलर मेरा क्लासेस चल रहा था वहाँ पे. एंड यू नो इसमें थोड़ा डायलॉग्स भी ऐसे हैं, यू नो थोड़ा सा हिस्टोरिकल, उसके हिसाब से वो डायलॉग्स भी सब मैंने प्रैक्टिस किया वो सब फुल फ्लेज्ड, बिकॉज यहाँ पे हम 30-40 डे शूटिंग कर रहे हैं यहाँ पे पूरा मध्य प्रदेश में. तो उसके हिसाब से वी हैव टू गेट प्रिपेयर्ड, वी कैन वेस्ट टाइम और यार. राइट या तो इंदौर में आकर अभी कैसा लग रहा है आपको? फीलिंग रियली ऑसम. ओके, तो अभी आज से शूट एक स्टार्ट होने वाला है, तो आर यू एक्साइटेड कि अब इंदौर में फाइनली स्टार्ट होने वाला है? तो डू यू नो कि कौन सी लोकेशंस होने वाली है शूट? लालबाग है, फुटी कोटी करके कुछ है. आई हैव नॉट सीन, मैंने देखा नहीं लोकेशन सब, अभी देखना है. बट फोटोज देखा था, इट्स ऑल रियली अमेजिंग एक्चुअली, बिकॉज वहाँ पे हमारा है थोड़े बहुत पुराने, इतने नहीं है. तो अभी यहाँ पे आके शूटिंग कर रहे हैं तो कुछ बात है, इसलिए तो यहाँ पे इतना रिस्क लेके हम लोग आके शूटिंग कर रहे हैं. ऑफकोर्स बॉलीवुड होती है, बट आई डोंट थिंक सो तमिल मूवी अभी तक कुछ हुई है यहाँ पे. जैसे कि पहले के टाइम में ऐसा होता था कि जो मतलब साउथ के जो हीरोज हैं वो हर इंसान के जुबान पर उनका नाम नहीं हुआ करता था, कि कुछ लोग जानते हैं, बट आज के टाइम में सब लोग जानते हैं और साउथ इतना ब्लॉकबस्टर करता है, हिट कर रहा है और इतना बढ़ रहा है, तो उसके लिए आपका क्या कहना है? सी ऑफ कोर्स कंटेंट इज द वन व्हिच इज आपको नेक्स्ट लेवल में लेके जाएगा. आप स्टार कास्ट रख लो, अभी मेरा सेकेंड मूवी है, हार्डली मेरे को लोग जानते रहेंगे, तमिल में भी रहने दो यहाँ पे भी रहने दो. बट जब कंटेंट रहता है, जब लोग ट्रेलर देखते हैं, एंड आज की ऑडियंस कोई पागल नहीं है, बहुत होशियार है, वो एक ट्रेलर देख के समझ रहा है कि हाँ भाई ये मूवी मेरे को जाना नहीं है, उसी टाइम वो लोग डिसाइड कर देते हैं. तो ऐसे ही है, ये मूवी का पूरा कंटेंट है, जो कंटेंट ही लोगों को पुल करेगा. एंड ऑफकोर्स इन योर क्वेश्चन जो आपने पूछा, ऑफकोर्स अभी जो भी अब KGF आई, पुष्पा आई, या हमारी जो भी तमिल मूवीज भी बन रही है, विक्रम बनी, वो सब पूरा कंटेंट ही विन कर रहा है. बिल्कुल, एंड आई होप महल भी ऐसा ही होगा. बिल्कुल, या ऑफकोर्स श्योर, बिकॉज हम लोग भी ऑल लैंग्वेज में जा रहे हैं, मल्टी लैंग्वेज है, तो ऑफकोर्स पक्का कंटेंट ही जो है लोगों को पुल करेगा. राइट. आप ये डिजाइन देखोगे तो इतना डिफरेंट है, मैं आज ही देखा हूँ डिजाइन भी, मेरे को नहीं दिखाया, मैं भी आज ही देखा तो मैं खुद ही रिलेट कर रहा था, हाँ भाई आ गया शिव जी, आ गए सांप, आ गया मुकुट, आ गया जो मेन हमारा ये है. राइट, तो मतलब थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है इसका पूरा फैक्ट स्टोरी लाइन, तो हम लोग बहुत एक्साइटेड, ऑफ कोर्स हम लोग देखेंगे. मेरे लास्ट क्वेश्चन ये होगा कि जैसे कि द बॉन्ड यू शेयर विद एन एक्ट्रेस एंड ए डायरेक्टर, सो हाउ इज योर बॉन्ड लाइक? वी हैव टू बी सो ट्रांसपेरेंट, आई हैव टू बिलीव दैट यू नो डायरेक्टर इज एवरीथिंग फॉर मी. राइट, बिकॉज अभी उनका कुछ वर्शन यू नो एक उनका रहता है कि मेरे को ऐसे चाहिए, तो आई हैव टू ग्रैप हीज थॉट्स एंड हीज एक्टिंग स्टाइल. And I have to do in my style, basically. That's how it is. And I'm so lucky, जो कौन कपूर सर है, हर सीन का हम अगर को दिखाते हैं मेरे को ऐसे चाहिए, तो हमारे को भी एक ईजी हो जाता है. चलो मेरे को इतना तक रिस्ट्रिक्शन है, इससे ज़्यादा मैं करना तो मैं उनको पूछ सकता हूँ कि मैं ऐसे करूँ क्या, ऐसे करूँ क्या, तो हमारा ईजी हो जाता है. Nice. अच्छा, लास्ट अपन इस इंटरव्यू का एंड ऐसे करते हैं कि कोई बॉलीवुड डायलॉग हो जाए, कोई हिंदी में मस्त बॉलीवुड डायलॉग एकदम अचानक से. ओके, नाम तो सुना होगा. Thank you, sir. Thank you so much.
साउथ की तो आपने कई हॉरर कॉमेडी मूवीज देख ली होगी, तो ये मूवी महल ये भी होने वाली है हॉरर कॉमेडी, तो अब आप इसे भी ज़रूर देखिए। और इसकी शूटिंग जो है वो इंदौर, ग्वालियर, मांडव में होने वाली है, तो अभी 1 मंथ तो ये इंदौर में ही है। देखते हैं इनकी प्लानिंग कैसी होती है, मूवी कैसी होती है। Thank you.